पहले मेरे पास पेपरमिंट नहीं थे, अब आ गए हैं। अब मैं आपको दिखाऊंगा कैसे मिले। ये है मम्मी पिग, ये है डैडी पिग, और ये है पेपा, और ये है जॉर्ज। ये है डैडी पिग, और ये है पेपा, और ये है जॉर्ज। मम्मी पिग, और सबसे लास्ट में है पेपा। ये है डैडी पिग, ये है पेपा पिग, ये है जॉर्ज, और ये है मम्मी पिग। कैसा दिखा?